अग्निवीर योजना को लेकर जो डर था वो सच साबित होता दिख रहा है। ये जो तस्वीर में लाल टी शर्ट में ये लड़का दिख रहा है, ये एक अग्निवीर है। 2022 में इशमित सिंह अग्निवीर के तौर पर सेना में भर्ती हुआ था। वह 1 महीने की छुट्टी आया था, लेकिन वापस ड्यूटी पर नहीं गया और हाईवे रॉबरी के लिए एक गैंग बनाकर उत्तर प्रदेश में अवैध हथियार खरीदकर डकैती करने लगा। इशमीत और उसका गैंग ऐप से टैक्सी बुक करते और बंदूक की नोक पर गाड़ी को कब्जे में कर नंबर बदलकर बेच देते थे। ये तो सिर्फ एक झलक है। आधुनिक हथियारों की ट्रेनिंग के बाद 4 साल में ही 22-23 साल के युवक को फिर से बेरोजगार बनाकर छोड़ देने का परिणाम कितना भयावह होगा,